हाँ तो पब्लिक, सबसे पहले कैंपर गुल की वीडियो चेक करो। हाँ तो पब्लिक, सबसे पहले ये 1v4 चेक करो और सिंपल था बोर्ड। मैं तुझे चैलेंज दे रहा हूँ, आजा तू मेरे साथ M4 खेल, 1v1 खेल। मैं तुझे ओपन चैलेंज दे रहा हूँ, आजा तेरे को धुलाई करूँ तेरी, आजा। जो मेरे साथ 1v1 करे सिंपल था, मैं तो तुझे चैलेंज दे रहा हूँ, आजा 1v1 कर मुझसे।